हाथ दोनों हाथ उठाओ ऊपर। सबसे ज्यादा दर्द कहाँ रहता है? यहाँ पे? हाँ। हाँ। उसके बाद नीचे? नीचे। यहाँ दोनों साइड रहता है कि बीचों बीच रहता है? बीचों बीच। बीचों बीच यहाँ रहता है। छोड़ो। जिम गए थे क्या तुम? हाँ गए थे। मैंने कहा उससे ठीक हो जाएगा। तुझे कुछ आराम मिला था? हल्का फुल्का नॉर्मल था बस। ठीक है। छोड़ दो। छोड़ दो। बिल्कुल छोड़ दो। ठीक है। क्या सकता कर दे, ठीक है, छोड़ दो। सांस मत रोको, सांस मत रोको, ठीक है? हाँ, पेट दिक्कत है, नाभि डिस्टर्ब है। डिस्टर्ब है। उसी वजह से तुमको दिक्कत हो रही है। बिल्कुल ढीला छोड़ दो। और ऊपर जाओ। हाथ ऊपर। गर्दन को ढीले छोड़ोगे, शरीर ढीला छोड़ोगे, गहरी सांस लो, ढीला छोड़ो। छोड़ो शरीर को ढीला। पेट के बल गहरी सांस लो, ढीला छोड़ दो। हाँ, ठीक है, ठीक। ढीला छोड़ो। हाँ, ठीक है। ठीक है। ढीला छोड़ो और ऊपर जाओ। छोड़ दो। बस। दोनों पैर मोड़ो। सटाओ बस में, सटाओ।